आज हमारे आईजी महोदय और सीनियर डीएसपी महोदय के आदेशानुसार हम लोग ये कफ सिरप या कंट्राबेंड गांजा पे कड़ी नज़र रखे हुए हैं। जैसे हम सफ़र जो बेंगलोर से आती है अगरतला के लिए, उसमें हम लोग को कुछ खबर मिला था कि सर ऐसे कुछ लड़के हैं जो कि एक्टिविटी कर रहे हैं, लगता है कि उनके पास कुछ हो सकता है। उसमें ट्रेन स्कॉटिंग भी हमारा था, उनको भी हम खबर दिए, वो लोग भी वॉच किया। जैसे ही गाड़ी अगरतला स्टेशन पहुंची हम सफ़र एक्सप्रेस, सस्पेक्टेड के आधार पे 8 लड़के को पकड़ा गया, जिसको कि चेक करने के बाद कफ सिरप मिला, जो कि 8 के लड़के के पास लगभग 525 कफ सिरप मिला, जिसका कीमत लगभग 1 लाख रुपया है। उसके बाद जीआरपी और हमारे स्टाफ आरपीएफ दोनों मिलकर कंट्राबेंड आइटम को ज़्यादा से ज़्यादा सीज किया जाए, बंद किया जाए, यही हमारा मोटिव है। जैसे कि हमारे आईजी महोदय और सीनियर डीएसपी महोदय का आदेश है कि एकदम इसको 0 टॉलरेंस पे कर दिया जाए। सर, ये लोग कहाँ से आ रहे थे? ये लोग 8 लड़के बिहार, कोई राजेंद्र नगर से बोर्ड किया, कोई पटना से बोर्ड किया, डिफरेंट टाइप ट्रेन से लोग बोर्ड किया। कोई गुवाहाटी उतर के ट्रेन चेंज किया, कोई बदरपुर उतर के चेंज किया, और फिर अगरतला में ये लोग को कहीं डिस्पोजल करना था, लेकिन उसके पहले ही 8 पकड़ में आ गए। कहाँ डिस्पोजल कर रहा था कुछ पता चला? अब ये तो कुछ नहीं बताया, बोला कि फोन करेगा, ये करेगा, वो कुछ बताता नहीं है। इसके साथ और कोई है कुछ? जरूर इसके साथ और कोई गैंग होगा, ये इंक्वायरी का सब्जेक्ट है। इंक्वायरी हम लोग जीआरपी अगरतला को देंगे, वो लोग अपना इंक्वायरी करके मेन कल्प्रिट को पकड़ने का कोशिश करेंगे। सर, आपका शुभ नेम? आपका शुभ नेम? मेरा नाम बीके सिन्हा है, एएससी आरपीएफ अगरतला। थैंक यू सर।